हाई फ्रेंड, जियो F271 आई मॉडल है। इसमें चार्जिंग की प्रॉब्लम है फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, चार्जिंग की जो पॉइंट रही थी वो प्रिंट हो चुका है वाटर डैमेज के लिए। इसी तरह वाटर डैमेज प्रॉब्लम के लिए इसी तरह प्रॉब्लम आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरह फाइंड आउट करना है फ्रेंड, तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक दे देना, नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। मैंने पूरा सोल्यूशन बताऊंगा फ्रेंड। तो इसके लिए आपको एक चार्जिंग जैक को ले लेना है। इसके बाद आपको 3 वायर जंप पार करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने जंप पार कर लेता हूँ, उसके बाद मैंने आपको अच्छे से दिखाऊंगा। तो देखिए फ्रेंड, चार्जिंग जैक की जो पॉइंट है फ्रेंड 5 पॉइंट होती है, ठीक है। तो आपको 4 बार जंप पार करना पड़ेगा। अब एक भी अगर पॉइंट नहीं रहा तो ठीक है। 5 नंबर पॉइंट जो होता है फ्रेंड वो ग्राउंड पॉइंट होता है, ठीक है। तो मैंने 3 बार जंप पार करूँगा। 1 नंबर प्लस होता है, 2 नंबर वीबट की सप्लाई आती है, 3 नंबर आपको PSI का लाइन है, ठीक है। 4 नंबर कुछ भी नहीं है, 5 नंबर ग्राउंड होती है। अगर आपके ग्राउंड पॉइंट में प्रिंट हो चुका है तो फ्रेंड अब आपको एक और जंप पार कर लेना है, ठीक है। तो मैंने 3 बार जंप पार किया हूँ, आपको 4 बार जंप पार करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर ग्राउंड पॉइंट भी नहीं रहा तो इसके बाद आप चार्जिंग जैक को लगा लेना है। आप जिस तरह चार्जिंग जैक को लगाते हैं तो मैंने लगा लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, मैंने चार्जिंग जैक को लगा लिया हूँ, ठीक है। उसके बाद जंप पार करना पड़ेगा तार को, ठीक है। इसके बाद 100% चार्ज होने लग जाएगा। तो मैंने आपको दिखा दूंगा फ्रेंड कहाँ पे जंप पार कर रहा हूँ। फर्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड, यहाँ पर आपको जंप पार ले लेना है, प्लस पॉइंट। सेकंड नंबर DM पॉइंट में देना है, ठीक है। 3 नंबर की जो पॉइंट है फ्रेंड उसको आपको DP में लगाना है, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको चार्ज में लगा के दिखा रहा हूँ। तो चार्ज अभी नहीं हुआ है फ्रेंड। तो पहले वाला जो पॉइंट है फ्रेंड अब मैंने डायोड में लगा लूँगा। देखिए फ्रेंड, चार्ज नहीं हो रहा है अभी। आपको डायोड को भी चेक कर लेना है, ठीक है। डायोड शॉर्ट वगैरह अगर रहेगा तो फ्रेंड आपके चार्ज नहीं होगा, ठीक है।
तो मैंने प्लस पॉइंट जो है फ्रेंड पहला नंबर पॉइंट अब डायोड में लगा लेना है, ठीक है। तो मैंने डायोड में लगा लेता हूँ। इसके बाद तो मैंने डायोड के प्लस पॉइंट में जंप पार किया हूँ फ्रेंड, ठीक है, एनोड पॉइंट पे। तो चार्ज होने लग गया है। तो देखिए फ्रेंड चार्ज हो रहा है, ठीक है। ये ओरिजिनल चार्ज है, कोई भी फेक चार्ज नहीं है। अगर फेक चार्जिंग होता तो 50% की 100% आपको चार्ज दिखाई देता, ठीक है। तो फेक चार्जिंग नहीं है, 100% ओके है। मैंने ऑन करके भी आपको दिखा रहा हूँ फ्रेंड, ऑन करके चार्ज हो रहा है कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड ऑन करके भी चार्ज हो रहा है। डिस्प्ले में लाइट कम ही है, मोबाइल पर लॉक दिया हुआ है, तो मैंने डिस्प्ले की लाइट नहीं बढ़ा पाता हूँ फ्रेंड, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड चार्ज हो रहा है। मैंने दोबारा खोल के आपको दिखाऊंगा, ठीक है। मैंने चार्जिंग जैक को निकाल लेता हूँ फ्रेंड, निकाल के आपको दिखाऊंगा। तो लॉक मैंने देने की कोशिश करता हूँ, लॉक नहीं खुलता है। चार्ज हो रहा है फ्रेंड, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, चार्ज हो रहा है। मैंने दोबारा चार्जिंग जैक को निकाल के लगा रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड चार्ज हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है चार्जिंग की। चार्ज हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए फ्रेंड मैंने कहाँ पर जंप पार किया हूँ आपको दिखा रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए। फर्स्ट पॉइंट जो है फ्रेंड डायोड के एनोड पॉइंट में लगाना है, प्लस पॉइंट पर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे 2 नंबर पॉइंट लगाना है, पे 3 नंबर पॉइंट लगाना है, ठीक है, DM और DP। दूसरा नंबर DM में, तीसरा